कौवा को पक्षियों में सबसे ज्यादा इंटेलिजेंट माना जाता है। ये कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स को भी टूल्स की मदद से सॉल्व कर पाते हैं। आपने बचपन में प्यासे कौवे की कहानी तो जरूर सुनी होगी, जो कि पूरी तरह सच है। इसे आप इस वीडियो में देख सकते हैं। देखिए, कौवा 7 साल के बच्चे से भी ज्यादा कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाते हैं। ये इंसान का चेहरा भी पहचान सकते हैं। अगर आप पर अचानक किसी कौवे ने हमला किया है, तो इसके काफी ज्यादा चांसेस हैं कि उस कौवे के साथ आपकी पुरानी दुश्मनी रही होगी। कौवे लगभग पूरी दुनिया में पाए जाते हैं। ये हिमालय की ऊंची चोटियों से लेकर रेगिस्तान के सूखे इलाकों भी पाए जाते हैं।